वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल इन्फो एज टेक फ्रेंड्स। मैं हूं सैम और आप देख रहे हो मेरा यूट्यूब चैनल इन्फो एज टेक फ्रेंड्स। आज का जो ये ब्लॉग है वो हम लोग OnePlus 60 अनबॉक्स करने वाले हैं फ्रेंड्स। ये मैंने पर्सनल यूज़ के लिए लिया हूँ फ्रेंड्स। और मैं पहले Samsung S9 Plus यूज़ कर रहा था और अभी जो है वो OnePlus 60 लिया हूँ। तो देखते हैं कि OnePlus 60 कैसा परफॉर्म करता है। S9 से लिया ये फ्रेंड्स, इसे अनबॉक्स करते हैं और देखते हैं क्या क्या है फ्रेंड्स। अगर आपने मेरा फ्रेंड्स ये अमेज़ॉन से मैंने परचेज़ किया हूँ और ये अमेज़ॉन की पैकिंग है। इसमें कुछ गाइडलाइंस है जो हम लोग देख सकते हैं। देखिए जो लिखा हुआ है नंबर साइड में, ये नंबर्स है 1 2 3 और नंबर्स है, आप चेक कर सकते हो। दोनों साइड्स पे नंबर्स दिए गए हैं पैकिंग के, ताकि जो है वो पैकिंग ओपन हो तो आपको पता चल जाए। ये थर्ड साइड है, यहाँ पे भी नंबर्स दिए गए हैं, आप देख सकते हो। और ये ब्लू लाइन जो सीलिंग के बीच में है वो भी चेक कर लेंगे हम लोग फ्रेंड्स। देखिए जैसे ब्लू लाइन बताई गई है। और भी काफ़ी ये गाइडलाइंस है फ्रेंड्स अमेज़ॉन के। चलिए हम लोग इसको ओपन करते हैं और चेक करते हैं अंदर OnePlus 60। फ्रेंड्स ये है OnePlus 3 का बॉक्स, देख सकते हो आप फ्रेंड्स। ये मैंने अमेज़ॉन से परचेस किया है ऑनलाइन 37,999 का। ये 8GB 128GB वाला वेरिएंट है और स्नैपड्रैगन प्रोसेसर है। 8GB 128GB रैम है और ड्यूल कैमरा है इसमें। ये बॉक्स है फ्रेंड, चलिए हम इसे खोलते हैं हम लोग। फ्रेंड्स ये है OnePlus 60। इसमें स्क्रीन पे ही फिंगर अनलॉक दिया गया है, बैक साइड पे नहीं है। ड्यूल कैमरा है, काफ़ी स्लिम है फ़ोन भी। साथ में क्या क्या एक्सेसरीज है देखते हैं फ्रेंड्स हम लोग। इसमें अंदर एक बैक कवर दिया गया है, चार्जर है फ्रेंड्स, अडेप्टर है, फास्ट चार्जर है फ्रेंड्स। ये टाइप सी, USB है टाइप सी। और ऑडियो जैक नहीं होने की वजह से टाइप सी का ऑडियो कन्वर्टर है फ्रेंड्स। ये भी साथ में फ्री आता है बॉक्स के अंदर ही।
ये वेलकम लेटर है फ्रॉम वन प्लस कंपनी की तरफ से। इसमें जो है बैक कवर है, काफ़ी अच्छा सा कवर साथ में फ्री मिल जाता है। कवर परचेस करने की ज़रूरत ही नहीं है, काफ़ी सेफ भी है कवर। मेन्यू है और साथ में जो है बैक कवर है। यूज़र गाइड और वारंटी, सीमेंट जेट पिन है। बैक कवर में हम लोग लगा के देख लेते कैसा लगता है। और स्लिम है फ्रेंड्स। पहले मैं S9 प्लस यूज़ कर रहा था सैमसंग का, और अभी जो है वो OnePlus 60 लिया हूँ। तो फिर इसे देखते हैं कैसा है इसका रिव्यू फ्रेंड्स। इसमें स्क्रीन में ही फिंगर स्कैनर दिया गया है, देख सकते हो। बैक ड्यूल कैमरा में और ग्लास दिया गया बैक साइड पे, और काफ़ी अच्छा है फोन फ्रेंड्स। काफ़ी स्लिम भी है। ये बैक कवर है, चलिए बैक कवर लगा के देखते कैसा है। काफ़ी सेफ है फ्रेंड्स, बैक कवर भी जो है वो लगाने के बाद फोन काफ़ी सेफ हो जाता है फ्रेंड्स, देख सकते हो आप। चलिए इसे ऑन करते हैं और देखते हैं फ्रेंड्स। इसी हो गया है ऑन। सब स्किप करके हम इसे फास्ट फास्ट स्टार्ट कर देते हैं। सब इसको स्किप कर देते हैं। पिन सेट कर देते 1 2 3 4 5। इसमें स्क्रीन में फिंगर अनलॉक है, तो इसे सेट कर देते हैं हम लोग। प्रिंट्स नहीं हो रहा है क्योंकि ऊपर जो प्लास्टिक है सब से ही नहीं हो रहा है, तो इसे हम लोग अभी सेट कर देते हैं, फिर बाद में सेट कर देंगे। क्योंकि ऊपर ही जो प्लास्टिक लगा है इसके लिए फिंगर नहीं डिटेक्ट कर रहा है। तो इसे हम इसे स्किप कर देते हैं। हम लोग का ही ऑन हो गया। डिस्प्ले में काफ़ी अच्छा है प्रिंट, कलरफुल डिस्प्ले है। कैमरा हम लोग देख सकते हैं, उसकी सेटिंग्स देख सकते हैं, काफ़ी चीज़ें होती हैं इसमें। सेटिंग्स है प्रिंट के लिए। वाउ, 8 GB 128 GB वेरिएंट के फ्रेंड्स है। कैमरा देखते हैं फ्रेंड्स इसका कैसा है। कैमरा क्लैरिटी बहुत अच्छी है फ्रेंड्स।
जो कैमरा है बैक साइड पे और काफ़ी सारे मोड्स है कैमरा के अंदर में, देख सकते हो फ्रेंड्स आप। देख सकते हो फ्रंट कैमरा भी काफ़ी अच्छा है, काफ़ी क्लियर है। इनसे 2.8 GHz का प्रोसेसर स्नैपड्रैगन ऑक्टा-कोर प्रोसेसर है फ्रेंड्स इसमें। चलिए आइए देखते हैं, यूज़ करके इससे कैसा परफॉर्मेंस है इसका। थैंक यू फ्रेंड्स।